जी तो दोस्तों, पाकिस्तान जो है वो अपना पहला मुकाबला खेलने जा रहा है सुपर 8 का। सुपर 8 राउंड जो है वो शुरू हो रहा है और उसका पहला ही मुकाबला पाकिस्तान का है। पाकिस्तान मुकाबला करने वाला है न्यूजीलैंड का और खबरें आ रही हैं न्यूजीलैंड के खेमे में से भी और इधर पाकिस्तान के खेमे में से भी। क्या कोई चेंजेस होंगी, कौन नहीं खेलेगा, कौन टीम में इन होगा और न्यूजीलैंड के मार्क चैपमैन क्या कहते हैं भाई कि उस्मान तारिक को खेलने के लिए तैयार हैं या नहीं, ये सारी चीजें आपको मिल जाएंगी वीडियो में। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और हाँ, चैनल पर आ गए हो तो सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि भाई साहब 98% लोग वीडियो देख के भाग जाते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो भाइयों जरा करीब करीब आ जाओ, क्योंकि पाकिस्तान की टीम में कल कौन कौन सी चेंजेस होने वाली हैं, इस हवाले से बड़ी अहम खबर निकल कर आई है हमारे पास। मोस्ट प्रोबेबली ये खबर है कि आपको शाहीन शाह अफरीदी इस मैच में खेलते हुए नजर नहीं आएंगे, क्योंकि आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है हमारे कोचू साहब की, अपने जनाब माइक हैसन साहब की, उनका यह कहना है कि भाई हम जो हैं वो उसी के साथ जाएंगे जो चीज हमारी स्ट्रेटजी है, जो हमारी वर्क कर रही है। और उसमें उन्होंने सलमान मिर्जा की थोड़ी सी तारीफ भी कर दी। तो यहां से यह साबित होता है कि अगर सलमान साहब की तारीफ हुई है तो सुबह वो तो खेलेंगे ही, तो शाहीन भाई के चांसेस जरा कम ही नजर आ रहे हैं। फिर मैच हमारा हो रहा है आर प्रेमदेसा स्टेडियम में। अगर मैच वहां है भाई तो फिर स्पिनर तो आपको ज्यादा खिला नहीं पड़ेंगे। इसका मतलब यह है कि अबरार अहमद की वापसी होने वाली है। लेकिन कंसर्निंग चीज जो मेरे लिए है, जो सबसे बड़ा कंसर्न है मेरे लिए, वो ये प्लेइंग 11 नहीं है, बल्कि ये है कि भाई पाकिस्तान के ओपनर्स क्या करेंगे। सबसे बड़ा खौफ, सबसे बड़ा डर जो इस वक्त मुझे खाया जा रहा है वो साइम अयूब का है। साइम अयूब को लेके ऑस्ट्रेलिया के स्टार बैट्समैन, ऑस्ट्रेलिया के सुपरस्टार रिकी पोंटिंग, एक बहुत बड़ा नाम ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट में, वो ये कहते हैं कि भाई पाकिस्तान के लिए साइम अयूब के रन करना बहुत की है। और ये बात मैं भी जानता हूं, रिकी भाई जी मेहरबानी तुसें गल की है, लेकिन सानू भी पता है। रिकी पोंटिंग कहते हैं कि अगर पाकिस्तान की तरफ से साइम अयूब फॉर्म में आ जाते हैं, रन करना शुरू हो जाते हैं, तो पाकिस्तानी टीम को हराना मुश्किल हो जाएगा। पाकिस्तानी टीम इस सुपर 8 में काफी स्ट्रॉन्ग पोजीशन पर आ जाएगी। ये बात बिल्कुल सच है, हम भी इस बात को जानते हैं, हम भी मानते हैं। लेकिन साइम अयूब का कुछ करना होगा भाई। साइम अयूब एज एन ओपनर टोटल फ्लॉप चल रहे हैं, बल्कि पिछले पूरे, मैं कहता हूं जितने भी इन्होंने आईसीसी टूर्नामेंट्स खेले हैं या एसीसी के टूर्नामेंट्स खेले हैं, सब बिग इवेंट्स में अभी तक ये फेलियर साबित हुए हैं। साइम अयूब कहीं पर भी परफॉर्म करके नहीं दे रहे। तो मैं ये समझता हूं कि मोहम्मद हफीज की चॉइस को हमें मानना चाहिए। वो ओपिनियन जो हफीज ने दिया था कि भाई साहब आप बाबर आजम से ओपन करवा लो या बाबर को वन डाउन कर लो और आप नीचे साइम अयूब को खिला लो, ये एक बेहतर चॉइस हो सकती है। बाबर को ओपन करवाओ, साइम अयूब को वन डाउन पे ले आओ, या आगा सलमान को नीचे ले आओ, बाबर को ऊपर ले जाओ। इस तरह का कुछ आपको टेक्निकल चेंज करना होगा, क्योंकि बाबर आजम यहां पे बिल्कुल यूजलेस है भाई। आप नंबर 4 पे बाबर आजम से वो चीज नहीं हासिल कर सकते जो वो आपको नंबर 3 या नंबर 1 पे प्रोवाइड कर सकते हैं। तो हमें ये चेंज हर सूरत में कुछ ना कुछ करके करना होगा, अदरवाइज हमारी दाल नहीं गलेगी भाई। हमारे जो बैटिंग के फ्लॉज हैं वो हल नहीं होंगे। हमारी जो टीम में फ्लॉज हमें नजर आ रहे हैं वो इस तरह से सॉल्व नहीं होंगे कि आप जो है वो ऑलराउंडर पे ऑलराउंडर घुसाते जाओ, जो कि माइक हैसन साहब की स्ट्रेटेजी है। खैर, कल की जो प्लेइंग 11 है, दो चीजें तो पक्की है, साइम अयूब के साथ में साहिबजादा फरहान खेलेंगे। नंबर क्या होगा, माइक हैसन साहब ने पॉइंट की नंबर चेंज करना, उन्हें वही लिखी पढ़ती तो चल जाना कि चलो जी जान दो, रोली कोई नहीं। नंबर 3 पे आपको आगा सलमान ही दिखेंगे। नंबर 4 पे खबरें हमारे पास यही है कि बाबर आजम ही खेलेंगे, फखर जमान के कोई चांसेस नहीं है। मोस्ट प्रोबेबली ख्वाजा नाफे टीम का पार्ट होंगे, अभी तक खबर यही आ रही है। अब कौन निकालेगा, किसकी जगह आएंगे अपने अबरार अहमद, अभी तक इस हवाले से कोई कंफर्मेशन नहीं है। नसीम शाह के खेलने के चांसेस बिल्कुल नहीं है भाई साहब, बिल्कुल ठपा ठप है ये चीज, उनके खेलने के चांसेस नहीं है। हो सकता है शाहीन की वापसी हो जाए, वैसे तो वो भी मुश्किल ही नजर आ रहा है। मोस्ट प्रोबेबली अपने सलमान मिर्जा ही खेलेंगे। खैर भाई साहब, हम आ गए थे, हाँ नंबर 5 पे थे हम, तो उस्मान खान होंगे नंबर 5 पे। उसके बाद वही आपको नाफे नजर आएगा, वही फहीम अशरफ, शादाब खान, मोहम्मद नवाज, ये तीनों जो हैं ये लड़ियां हैं हमारी टीम की, खूबसूरती है, मुंह मत्था ही है, पॉइंट इन्होंने नहीं बाहर किया जा सकता। उस्मान तारिक आपको इस टीम में खेलते हुए नजर आएंगे। इसके बाद न्यूजीलैंड के कैंप से जो खबरें निकल कर आई हैं, मार्क चैपमैन न्यूजीलैंड के ऑलराउंडर बल्लेबाज जो हैं, ऑलराउंडर खिलाड़ी जो हैं, उनकी तरफ से काफी स्टेटमेंट्स निकलकर सामने आई हैं उस्मान तारिक को लेकर। न्यूजीलैंड के जनाब खिलाड़ी कहते हैं कि हम उस्मान तारिक के ऊपर बड़ा वर्क कर रहे हैं, हम उसको बड़ा क्लोजली फॉलो कर रहे हैं कि उस्मान तारिक का एक्शन जो है वो कैसा है, और वो रुक के गेंद करता है तो वो एक डिफिकल्ट स्पिनर है, हम उसके ऊपर वर्क कर रहे हैं, हम उसको जरा देख कर खेलेंगे। ये कहना था न्यूजीलैंड के मार्क चैपमैन का।
तो भाई ने तो तुसी जो मर्जी करके आ जाओ, उस्मान तारिक ऐसा तैयार करके लेके आंदा ना भाई ने, ये ऐसा फाइटर जेट है जेड़ा हाँ हो ये काम कर जाता है अपना, चाहे तुसी जितनी मर्जी तैयारी करके आ जाओ, हाँ बस इसको एज अ वेपन यूज करें तो बेहतर होगा। आगा जी थोड़ी या शर्म करो, तेन जरा पहले 10 ओवर च भी टाकी शाकी मार के सामने ले आया करो, इनू पता नहीं तुसा दम दिता होंदा कि आखिरी 10 ओवर च देखदा दम खोलांगे ते उस उस्मान तारिक नु कट के जरा ओवर करवाएंगे, पता नहीं भाई ये क्या स्ट्रेटजी है इनकी। खैर दोस्तों, इसके बाद भी अपने मार्क चैपमैन साहब जो हैं वो कहते हैं कि हमने रिसेंट टाइम में पाकिस्तान के साथ बहुत ज्यादा क्रिकेट खेली है, तो हम जानते हैं इनकी कमजोरियों और इनकी ताकतों को, हमें पता है ये किस प्लानिंग के साथ आते हैं, तो हम इनके साथ निपट लेंगे। चैपमैन साहब बातें आपने बड़ी बड़ी कर दी है, लेकिन देखते हैं अब क्या बनता है। कंडीशंस भी हमारी फेवर में है, हमारे पास स्पिनर भी ज्यादा है, स्ट्रेंथ भी इस वक्त हमारी लग रही है, ऑन पेपर तो हम ही तगड़े लग रहे हैं। अब देखो भाई साहब, कल डैरल मिचेल ना पड़ जाए या वो ग्लेन फिलिप्स से मुझे डर लगा रहता है कि ये ना कुछ इन्होंने कर जाए, तो देख लो भाई क्या बनता है।